ना करो ये भी। अभी हम जा रहे हैं अपना बाइक का टायर चेंज कराने। वीडियो में बने रहना गाइस। मेरे साथ मेरा दोस्त भी है पीछे, सिट्टू। ये मार्ट है, ये मैं। ओए मौका साला पी ले भाई। अभी लाइव एक्सीडेंट होते होते बचा हमारे। वो आदमी देख ही नहीं रहा था, फिर भी मैं बचाया उसको, वरना वो तो पी के पूरा टुल्ली हो गया था। दोपहर को भी पी के आदमी टुल्लू हो जा रहा है। एमटी। चलो गाइस, तब आपसे शॉप पे मिलते हैं। दक्षिणेश्वर मेट्रो। यहाँ पे हम अपना रिव्यू देंगे बाइक टायर के बारे में। यहाँ पर तो गाइस, आपने देखा वीडियो में कि कैसे टायर लगा रहा था, और टायर का तो मैं साइज बताया नहीं, लेकिन अभी बता देता हूँ मेरे में कौन सा टायर लगा है। देख सकते हैं आप 130/70 17 का टायर लगा है। जो लुक आपको इन्हेंस मिल रहा है, देखिए कैसा लुक आ रहा है, पूरा आप जाइंट लग रहा है पूरा देखने में। साइड एंगल से देखिए, यहाँ से भी मुझे लगा था कि ये मडगार्ड थोड़ा काटना होगा, लेकिन फिट नहीं होगा, लेकिन फिट हो गया बिना मडगार्ड काटे ही। अब इसको चलाने में देखता हूँ माइलेज घटता है कि कम होता है। और गाइस, जो टायर का प्राइस जो पड़ा वो आप देख सकते हैं 3300 है, और इसमें से 300 रुपया लेस हुआ है, डिस्काउंट मिला है मुझे। तो टायर का दाम पूरा 3000 पड़ा है। ये 130/70 है, अपोलो का टायर है। अबे फोकस हो ना, ये अपोलो का टायर है, S1 ट्यूबलेस टायर। मेरा नाम है आसिफ अली। टायर तो देख ही सकते हैं, और साथ ही देखिए लुक कैसा आ रहा है गाड़ी का। ये आगे का दोनों में बल्कि लुक अब हो गया है पूरा टायर के वजह से। आपको वीडियो कैसा लगा आप हमको बताइएगा टायर के बारे में। ऐसे ही अपडेट मैं लाते रहूँगा, और आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में ज़रूर मिलता हूँ। राइड पे जाऊँगा, इसको भी लेके जाऊँगा साथ में। और हाँ इसको भी बोल रहा हूँ लाइक लेके करो, जाऊँगा। सब्सक्राइब करो, बस अबे ये तो मेरे दोनों को बोल रहा चाहिए। था, ते बोल रहा है। चलो ठीक है गाइस, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, और हाइपर राइड होगा, और भी मेरे साथ 2-3 दोस्त होंगे।
उन लोग के साथ में राइड पे जाऊंगा तो आपको ब्लॉग में दिखाऊंगा हम लोग का राइड। ठीक है, गुड बाय, टेक केयर, ठीक से रहना गाइस, और वीडियो देखते रहना मेरा एकदम।